वेल एवरीबॉडी, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय चैनल। आज का हमारा टॉपिक है हाइट एवं हार्ट साउंड के बारे में आज आप लोगों को बताएंगे। तो देखिए, कल आप लोगों को हाइट के बारे में बताया था। तो देखिए, जो मनुष्य का हृदय होता है वो रेड कलर का होता है और बंद मुट्ठी के समान होता है, और इसका जो वेट होता है वो आप लोगों को बताया था 300 ग्राम का होता है मनुष्य का हाइट। तो देखिए, इसमें हमने 4 चैम्बर बताए थे, 2 होते हैं ऑरिकल और 2 होते हैं वेंट्रिकल। ये देखिए, 2 है ऑरिकल और 2 है वेंट्रिकल। वेंट्रिकल का मतलब होता है निलय और ऑरिकल का मतलब होता है आलिंद। तो देखिए, आज आप लोगों को इसकी स्ट्रक्चर बताते हैं। तो देखिए, इसकी स्ट्रक्चर किस तरीके से होती है। इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होती है। तो देखिए क्या होता है, ये ऊपर के जो पार्ट हैं ये आप लोगों को दिख रहे हैं कच्छ, ये ऊपर के पार्ट कहलाते हैं आलिंद। ये दोनों आलिंद होते हैं, ये लेफ्ट आलिंद होता है, ये राइट होता है। और ये जो नीचे वाले पार्ट होते हैं इन्हें कहते हैं निलय। क्या कहते हैं? इन्हें कहते हैं निलय। ये होता है राइट वेंट्रिकल, ये होता है लेफ्ट वेंट्रिकल। और देखिए, इन चारों कक्षों को जोड़ने वाली जो मतलब बीच ये वाला पॉइंट होता है, मिड पॉइंट, इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है सेप्टम। ये पूछते हैं कि हृदय के जो कक्ष होते हैं वो मतलब उनको कौन जोड़ता है? उनको जोड़ता है सेप्टम। तो देखिए, इसमें बता दें, देखिए जो राइट ऑरिकल होता है इसमें जो ब्लड होता है वो इम्प्योर होता है, इसमें प्योर होता है, ये आप लोगों को याद रखना है। और जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है इसमें भी मतलब O2 होता है, O2 प्रेजेंट होता है तो प्योर होगा। और जो मतलब राइट वेंट्रिकल होता है इसमें CO2 होगा तो इम्प्योर होगा। जाहिर सी बात है, जब CO2 प्रेजेंट हो जाएगा ब्लड में तो जो ब्लड होगा वो इम्प्योर हो जाएगा। और अगर ऑक्सीडाइज ब्लड है, यानी जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट है ब्लड में, तो वो ब्लड कैसा हो जाएगा? प्योर हो जाएगा। तो देखिए, यहाँ पर एक प्रकार से सेमी ल्यूनर बॉल भी प्रेजेंट होता है। तो देखिए, आप लोगों को बता दें, इसमें देखिए ट्राइकस्पिड बॉल पाए जा रहे हैं। ये देखिए ट्राइकस्पिड बॉल पाए जा रहे हैं। ये होती है 3 देखो पाए जा रहे हैं तो इसे कहेंगे ट्राइकस्पिड, और ये इसमें 2 पाए जा रहे हैं तो इसे क्या कहेंगे? बाइकस्पिड कहेंगे। अब देखिए, बता दें इनका कार्य क्या होता है ट्राइकस्पिड का। तो देखिए, ट्राइकस्पिड क्या करते हैं? एक प्रकार से डायरेक्शन प्रदान करते हैं। तो मतलब देखिए क्या होता है, जब ये मतलब ट्राइकस्पिड ये बॉल में, तो ये जैसे ही बंद होते हैं, आगे आप लोगों को प्योरिफिकेशन बताएंगे कि ब्लड सर्कुलेशन किस तरीके से होता है। अभी बस आप लोगों को हार्ट साउंड के बारे में बता रहे हैं। तो देखिए, ये क्या होता है, ट्राइकस्पिड बॉल जब जैसे ही बंद हो जाते हैं तो हार्ट से क्या होती है, एक प्रकार से साउंड आने लगती है, एक आवाज आने लगती है, जिसे ही क्या कहा जाता है? जिसे ही कहा जाता है हार्ट साउंड। मतलब जैसे ही ये बॉल बंद हो जाएंगे वैसे ही हार्ट में एक साउंड आ जाएगी, जिसे हार्ट साउंड कहा जाता है। अब पूछते हैं कि यदि लबडब लबडब की आवाज आती है, यदि हृदय से लबडब लबडब की आवाज आएगी तो वो मनुष्य कैसा होगा? हेल्दी होगा। और यदि हमारे हृदय से आवाज आएगी मरमर की तो वो व्यक्ति कैसा होगा? तो उसे होगी बीमारी। यदि हमारी जो साउंड लबडब लबडब की है तो हम लोग होंगे हेल्दी। यदि आवाज़ मरमर की है तो हम कैसे होंगे? बीमार होंगे। तो आज के लिए इतना ही। कल आप लोगों को ब्लड सर्कुलेशन के बारे में बताएंगे। जो मेन पॉइंट है वो लिख दिए हैं। बाइकस्पिड बॉल एक प्रकार से डायरेक्शन प्रदान करते हैं, और जैसे ट्राइकस्पिड बॉल बंद होता है तो एक हार्ट से साउंड आती है जिसे हार्ट साउंड कहा जाता है। अगर लपटप की आवाज़ आती है तो वो हेल्दी है, यदि आती है मरमर की तो वो बीमार होता है। तो आज के लिए इतना ही। कल आप लोगों को ब्लड सर्कुलेशन के बारे में बताएंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छी तरीके से क्लियर करें इस चित्र को। थैंक यू। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। थैंक यू।